दोस्तों ये है हमारे पड़ोसी देश चीन की तस्वीर, जहाँ पर बाढ़ से निपटने के लिए अगर कोई व्यक्ति बाढ़ में बह जाता है, कहीं न कहीं एक ऐसा हादसा हो जाता है, तो उस कंडीशन से निपटने के लिए उसकी बिना जान जाए बहुत जल्दी से जल्दी उसे ड्रोन के माध्यम से रेस्क्यू किया जा सके। और उन्होंने बहुत सारे ऐसे ड्रोन बना कर के रख लिए हैं क्योंकि ये नेचर के हादसे हैं, कभी भी हो सकते हैं। तो इस कंडीशन से निपटने के लिए भी उन्होंने टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है और कहीं न कहीं हमारे देश आज चाइना की अपेक्षा हम लोग बहुत पीछे हैं। उसके क्या रीज़न है आप कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।